ये शादी में दे रखा है गिफ्ट, और ये गिफ्ट दिया है मेरी बहन ने। विद्यार्थी आ गया भाई, विद्यार्थी आ गया। अबे एक सॉक्स नहीं उतार पा रहा तू गधा। कृष्ण ने क्या करा, जूस दे रखा था उसको पीने के लिए, और उसने बेड के ऊपर गिरा दिया था पूरा एक गिलास। रिजल्ट केवल 12 हो मैं पेपर होएगा तो लॉन्ग मैं बोले अब लड्डू खा लो जो जय खा ला लड्डू हम खा लो जो तू खा ले। कथा समाप्त होने के बाद यहाँ पे चल रहा है महिला संगीत और साथ में डांस में लगा। थोड़ा छेड़ रहे उसे, हेलो, इसलिए रो रहा क्योंकि उसकी नींद पूरी नहीं हो रही। हेलो दोस्तों, वेलकम टू आवर न्यू ब्लॉग की स्टार्टिंग हो रही है मॉर्निंग 10:15 बजे से। और आज हमारा कुछ भी अभी तक काम नहीं हुआ। आज है सैटरडे, तो आज इनकी ना क्लासेस थी ना आज पेपर होता है सैटरडे को, तो आज इनका टर्न भी नहीं था वहाँ, तो छुट्टी है मतलब। तो इसलिए कल इन्होंने पहले ही बोला हुआ था कल हम आराम से उठेंगे। और रात को मैच भी देखा, उसके बाद मुझे तो नींद आ गई, मैं ब्लॉग एडिट करके सो गई थी। ये पता नहीं इन्होंने मूवी वगैरह देखी होगी शायद, तो लेट ही सोए मतलब। मैं उठ गई थी, मेरी नींद पता है कितने बजे खुली, 9 बजे से पहले 9 तो मैं ऐसे बोल रही मतलब आज और टाइम थोड़ी उठते हैं, मतलब 9 बजे से पहले उठी, फिर नहाई और अभी फिर इनको उठाया, चाय वाय दी, तो ये तो गए हैं वॉशरूम और मैं करती हूँ यहाँ की साफ़ सफाई फटाफट से, क्योंकि अभी तक कुछ भी नहीं हुआ है। झाड़ू ही मारना है खाली, क्योंकि पोछा लगा रखा है, कल लगाया कि परसों, तो इतना गंदा हो नहीं रखा है, क्योंकि कल भी शाम को हम निकल गए थे भागवत कथा में। तो झाड़ू मारते हुए फटाफट से नाश्ता का देखते हैं क्या बनता है क्या नहीं। और आज मौसम दोबारा से वैसे ही हो रखा है, सुबह सुबह ख़राब। मैं दिखाती हूँ मौसम आपको। यहाँ से चलते हैं हम बाहर, ये देखो बादल छा रखे हैं चारों तरफ, और हवा भी चल रही भाई। रात को तो इतनी भयंकर हवा चल रही थी, रात के टाइम 10-11 बजे के आसपास। अब बारिश हुई कि नहीं हुई पता नहीं, बाहर आके देखा नहीं, लग तो नहीं रहा कि बारिश हुई है। तो मौसम कल शाम को जब जा रहे थे तब पूरा नीला था, और जब वापस आ रहे थे पूरा बादल ही बादल छा रखे थे आसमान में। तो चलो, कैसी लग रही है काम वाम निपटाते हैं ज़रा फटाफट से, फिर देखते हैं शायद नकरौंदा की साइड जाएं, तब जैसे ये बोलेंगे जो ही बनेगा तब प्लान। धूप आने लग गया हल्की हल्की, ये काम निपटाती हूँ मैं अपना फटाफट से। पहले बिस्तर उठाती हूँ, अभी मैं बिस्तर सही कर दूँगी ना, ये बैठ के दोबारा से वैसे ही कर देंगे, कंबल भी निकाल लेंगे, पता नहीं जैसे कि इतना ठंडा हो रहा होगा। अरे एक चीज़ दिखाती हूँ मैं आपको, ये वाला फ्रेम ना, वहाँ से ऐसा उजाला दिख नहीं रहा होगा ना, ये शादी में दे रखा है गिफ्ट, और ये गिफ्ट दिया है मेरी बहन ने, शिवानी रांगड़, मेरी चाची की बेटी। तो ये गिफ्ट ऋषिकेश में ही था एक दिन, मन नहीं, वहाँ मेरे अभी खूब सारे गिफ्ट पड़े हुए हैं घर पे ऋषिकेश पे, कुछ तो हम परसों भी ला गए थे, वो सगाई के हैं, सगाई को हुए 2 साल हो गए। तो मेरी बहन कह रही हम उसके कोई दोस्त की शादी रही होगी, तो हम गिफ्ट निकाल रहे थे देने के लिए। अच्छा बाबल हमने ये नहीं दिया, पहले खोल दिया और पता चला इसमें हमारी फ़ोटो है। तो ये फ़ोटो तब पता चली उन्हें जब उन्होंने इसकी पन्नी खोली है, इसमें हमारी इतनी प्यारी वाली फ़ोटो है, ये मेरी बहन ने दिया है। तो इसलिए मैं फिर यहाँ लेके आ गई थी इसको, अभी ये वहाँ शिफ्ट करूँगी मैं दीवार में, अभी फ़िलहाल ऐसी रखी हुई है। तो थैंक यू शिवानी, अगर ब्लॉग देखेगी तो। ये फ़ोटो बहुत बाद में हाथ लगी है। तो चलो अब मैं अपना काम वाम निपटाती हूँ फटाफट से। विद्यार्थी आ गया भाई, विद्यार्थी आ गया। क्या क्या साहब आज? हेलो, क्या खाया? हाँ, क्या क्या खाया? देखो भाई, ऐसा विद्यार्थी काम मिलेगा, खुद ही अपने बेचारे कपड़े भी उतारता है। उतारो, गुड गुड बॉय। किच्चू तो अच्छा लड़का है ना? गुड गुड।
और तब तक वो बैठा रहा, कुछ देर बैठा रहा, देखता रहा, तब तक अचानक से इसकी नजर गुड बॉय है कि चिप जोची। खड़े हो गए, मेरा चेहरा भी उसमें पता लगा, तब कॉन्फिडेंस आ गया। मैं ये तो खतरनाक चीज है भाई। वहां देख खुद ही उतार रहा सारे। गुड ढंग से उतार। ऊंचा है मन गिरान। उतार भाई। अबे एक सॉक्स नहीं उतार पा रहा तू गधा। इधर आ। एक तो निकाल देंगे, वो थोड़ा टाइट है ना, नया नया है अभी। अब मत बोलना चाची गंदी है। पहले किच्चू का टिफिन देखते हैं हम। चलो आई तुम मेरे को पिन दिया। बनानी है। अब किच्चू का टिफिन देखें हम। चीला इसके भाई 2-3 आइटम बचा रखा है। ओके गुड लड़का है, गुड लड़का। क्या खा रहा है किचू आप? ये टाइट पकड़े। कटोरी भाग के हैं? आधी कटोरी पसंद नहीं है आपको? आधी कटोरी नहीं पसंद है? कटोरी भाग के है? कटोरी भाग के दे दो, कटोरी भाग के। इस्माइल कर दे, इस्माइल। इसकी पहली किताब देनी है। अभी आए हैं दोस्तों हमारे रूम पे मेहमान, और मेहमान को दी जा रही है थोड़ा जूस। दो भाई मेहमान को जूस। नहीं ऐसा नहीं, चाची पिलाएगी। नहीं खुद पिएगा वो, ऐसे नहीं पीने वाला हो। अब मैं आप पे होऊंगा बस मैं। आप पे आप पीऊंगा, आप पे आप। आहा पसंद आता है कि नहीं आ आता? गया, आ गया। मैं तो आ सकता अच्छा हूँ। और है? और पिएगा? अभी चाचा भी पिएगा। दोस्तों शाम की बज रही है 5 और आज सुबह तो क्या मतलब 12 बजे तक चले गए थे नकरौंदा, फिर खाना वाना खा के वापस आए और कृषु भी आया हमारे साथ। अभी हम जा रहे हैं भागवत में, जहाँ हम कल गए थे, तो वहीं के लिए रेडी हो रखे हैं और टाइम हो रहा है 5 बज गई है, तो निकल जाते हैं टाइम से। वो लोग भी पहुँच गए हैं, कृषु के मम्मी पापा। और कृषु का हम इसलिए अपने साथ लाया कि वहाँ जाना है, वरना वो लगा रहता है चाचा चाची के साथ जाना है, चाचा चाची के साथ जाना है। तो हमने कहा ले जा ही लेते हैं। अरे यार बारिश जैसा मौसम हो रहा ना, तो ये चादर, इस कृष्ण ने क्या करा, जूस दे रखा था उसको पीने के लिए, और उसने बेड के ऊपर गिरा दिया था पूरा एक गिलास, तो चादर पूरा गीला हो गया था। ये तो रख देती हूँ अंदर, बारिश का कोई भरोसा नहीं था। देख रहे हैं अपने आप निकल लिए, और लाइट पंखा ही बंद नहीं करा हुआ। तो चलो चलते हैं। आ गई मैं। बोलेंगे ये कहाँ रह गई, इतनी ज़्यादा धूल हो रही है यहाँ भाई साहब। मौसम भी देखना है, मौसम के चाल ढाल बदलने में लगे हुए। सुबह कुछ और, दिन में कुछ और शाम होते होते कुछ और, तब रात को कुछ और। अभी यहाँ से हल्के हल्के बादल भी आ रहे हैं। कृषि जोशी आगे बैठे हुए हैं। जरा भी नहीं सोया, पता वो मेरा फ़ोन पकड़ लिया था उसने, वो फ़ोन ही देखने में लगा हुआ था। सोया क्यों नहीं तू? सोया ही नहीं, बोल रहा था चाचा तो सो गए। मैं कहा तू भी सोया, चाचा के बगल में नहीं सोया। सो जाना था उसने, पर तब वो लेट उठता ना, अगर सो जाता तो फिर उसने कम से कम, तो फिर ज़बरदस्ती उठाना पड़ता उसको। बने रहिए दोस्तों आगे ब्लॉग में।
मंद मुस्कनिया पे तेरी मंद मंद मुस्कनिया पे बलिहार सांवरे गले में बैजंती माला बजावे मुरली मधुर वाला श्रवण में कुंडल झलकाना नंद के दोस्तों भागवत लगभग आज की कथा समाप्त हो चुकी है और व्यास जी जो है जा चुके हैं। यहाँ पे अभी महिला मंडली कीर्तन कर रही हैं, कुछ सुन रहे हैं और कुछ लोग ये यहाँ पे गप मार रहे हैं। ये मामी जी से मुलाकात हो रही और ये हमारी भुल्ली लोग हैं सब। ये मेरी मामा जी की बेटी अभी उन्हीं है प्रणाम करने याद। ये साक्षी और ये देखो ये सब गप बड़ी मुश्किल से मिल रही है ना, तो गप्पें चल रही इनकी। इधर कुछ इधर बैठे हैं, कुछ इधर हैं, कुछ वहाँ हैं और हम और ये यहाँ हैं। पेपर हो गए तेरे 12 के? हाँ अब रिजल्ट है लड्डू लड्डू का बोली रिजल्ट केवल 12 हो मैं वो पेपर हुए केवल लॉन्ग मैं बोली अब लड्डू खा लो चुप जाए खा लड्डू हम खा लो चो तू खा ले कोई तो खा लो क्यों सही बात। ये हमारे भाई साहब हैं, ये देखो अब इनको भजन करने के लिए भेज रहे। और ये हमारी भाभी जी हैं और ये हमारा भांजा है। ये बोल रहा है कि हमारे उधर वाले भाभी जी की बहुत डिमांड है कि बोला सब जानते हैं बोले सब जानते हैं बोले अनीसा रांगड़। मैंने कहा बोल कि मेरी मामी है, बोला बोल कि मिला फिर एक बार अब ब्लॉग देखेंगे वो तब उनको विश्वास होगा। भेज भी थक गया, हेलो कर दो भेज। टाइम नहीं है भाई जी के पास, अभी व्यस्तता चल रही। इनका यहाँ डांस चल रहा भजन। बोल तो रहा हूँ। और यहाँ पे गाइस नृत्य चल रहा है, भजन नृत्य कीर्तन। और ये देखो ये अभी इसने इतना अच्छा भजन गाया ना, मैं रिकॉर्ड नहीं कर पाया, लेकिन जब रिकॉर्ड करूँगा अगर किसी टाइम मौका मिला तो। ये थी वो भजन गायिका और बहुत अच्छा गाया उसने। इसका नाम है परी। कथा समाप्त होने के बाद यहाँ पे चल रहा है महिला संगीत और साथ में डांस। यहाँ पे क्रीदा भी है, क्रीदा को सब नचा रहे हैं अपनी अपनी गोद में। जाओ जाओ डांस करते, ये डांस करने जाना। जाओ जाओ जाओ, मामी को ले जाओ। यहाँ स्नैप भी पूरी नहीं हो रही।
करते हैं भोजन क्योंकि घर जाना है। अरे ये रोने में लगा हुआ है, यहाँ थोड़ा यहाँ दिखा दो। ये रोने में लगा, थोड़ा छेड़ रहे उसे। इसलिए रो रहा क्योंकि उसकी नींद पूरी नहीं हो रही आज उसे नींद नहीं आई। यहाँ पे लगभग भोजन जो खाने के इच्छुक हैं वो खाने लग गए हैं, हम भी खाते हैं। ये मेरा आंसू, ये जो क्या खाएगा? आंसू देख रहे उसके आंसू। दोस्तों 9 बज गई है और हम अभी पहुँचे हैं घर इनकी जेठीमा लोगों के यहाँ से, क्योंकि वहाँ भागवत बैठी हुई है तो आजकल हम डेली जा रहे हैं। तो अभी आए हैं वहाँ से घर। खाना वाना आज हम वहीं से खा के आए। परसों जब गए थे तो परसों हमने खाना नहीं खाया। परसों भी उन्होंने ज़बरदस्ती करी कि खाना खा के जाओ, खाना खा के जाओ, तो परसों नहीं खा पाए। तो आज हम खाना वाना खा के वहीं से आए। अब कल कृष्ण जन्म है तो कल भी जाएंगे। और अभी बन रही है फ़िलहाल इनके लिए चाय बना दे बस। खाना वाना खा लिया ढंग से यार, अब यहाँ घर आके चाय बन रही है। मेरे पता नहीं फेस में इस साइड खुजली क्यों हो रही है, 2-3 दिन से खुजली हो रही है इसी एरिया में, पता नहीं क्यों हो रही। दाने भी हो रहे हैं यार आजकल। तो चलो इनको चाय दे देते हैं। थकान जैसी लग रही है बहुत ज़्यादा, नींद आ रही है मुझे तो। मैच भी चल रहा है, मैच के भी पहली इनिंग है, नींद भी आ रही। तब फिर आपसे ब्लॉग एडिट करके रखती हूँ, फिर सो जाती हूँ सीधा। पता नहीं क्यों आ रही है ऐसी नींद, मन कर रहा लेट जाओ ऐसे तो नींद आ जाएगी। फिर मौसम अब बाहर ऐसा हो रहा, आसमान बिजली चमक रही है। चलो मैं इन्हें चाय दे देती हूँ, फिर उसके बाद सो जाते हैं। कैसा कर रहा है इनका चाय पीने का मन हो गया अभी। बाय बाय दोस्तों, इनके लिए चाय लेके जाते, वरना बोलेंगे कि पतीला उबाल रही थी, इतना टाइम लगा दिया।